नमस्कार, आप देख रहे हैं इस समय SMP झारखंड। मैं इस समय रांची से मुंबई के लिए जा रहा हूँ। फिलहाल मैं स्लीपर कोच में हूँ। आइए मैं कुछ लोगों से बात करते हैं हम लोग इस ट्रेन की स्थिति। ये हटिया LTT ट्रेन है, हटिया टू मुंबई। इस ट्रेन की व्यवस्था को लेकर के जो आए दिन बातें होती हैं, सरकार में भी बातें चलती है, सफाई को लेकर के, सुविधा को लेकर के किस तरह से इस ट्रेन में है वो आप देख सकते हैं। सफाई कर्मी करीबन अभी 26 से 27 घंटे होने को हैं, सभी नदारद हैं, कोई अभी तक नहीं दिख रहे हैं। आइए हम यहाँ पे कुछ लोगों से बातें करते हैं इस ट्रेन को लेकर के क्या स्थिति है। सर, इस ट्रेन को लेकर के खास करके बताएं कि कैसी है ये ट्रेन, खास करके हटिया टू मुंबई। बस आने में ऐसे ही मतलब फील हो रहा है कि अगर आज सगड़ गाड़ी या बैलगाड़ी होता तो शायद उसको भी पास देकर आगे बढ़ता। आज मैंने ट्रेन का लेट होना तो आम बात हो गया है, लेकिन सुपर फास्ट ट्रेन जब इतना लेट रहेगा यात्रियों की कितनी तकलीफ होती है। आज हम हाई स्पीड ट्रेन की बात करते हैं। खाने पीने का वही मसला है कि यहाँ पर कहीं पर पानी भी सही नहीं मिलेगा। और आज तो देखा कि अंडा करी में चिकन का भी मिला हुआ था। ये दूसरों के साथ मजाक नहीं है क्या? कितने लोग निरामिष भोजी होते हैं और वो लोग किस तरह का फील करेगा जब चिकन का कोई मतलब टुकड़ा मिल जाएगा उन लोगों को। सफाई को लेकर के कैसा है सर स्थिति है ट्रेन का? सफाई का ज्यादा शिकायत तो नहीं कर सकते हैं, इतनी भीड़ में तो हो ही जाएगा। नहीं, सफाई कर्मी इस ट्रेन में आज 36 घंटा हो गए हैं। एक आया है, 26 घंटे हो गए। सॉरी, सफाई कर्मी रेलवे का शायद हम समझते हैं कि नियमित कर्मचारी नहीं था। एक बार वो आया, उस अपना साफ करके ले गया है, वो अपना पैसा ले लेता है, अपना मांगने वाला है। सही मानने में नियमित कर्मचारियों को तो सूरत भी नहीं दिखी आज तक। 26 घंटे बीत गए लेकिन सफाई कर्मी अभी तक नदारद हैं। कोई नहीं आया, अभी तक कोई नहीं आया। खाने का स्वाद कैसा है खासकर ट्रेन का? खाने की चौकी खाए, हम कोई खाने के बाद बताया कि अंडा करी खा रहे थे तो उसमें चिकन का टुकड़ा निकला। अच्छा, खाने का स्वाद कैसा था? स्वाद कम बस ठीक, खास तो मतलब शिकायत के लायक नहीं था और ना उसके तारीफ के लायक था। मतलब सब्जी खा रहे हैं कि चिकन करी खा रहे हैं, कोई अंतर नहीं है? कोई अंतर नहीं है। निरामिष भोजन के लिए बहुत मुश्किल होगा इस तरह लोग करेगा तो ये किसी के संस्कार के साथ खिलवाड़ है। बिल्कुल। चलिए हम आइए कुछ और लोगों से बातें करते हैं। आइए कुछ महिला फैमिली भी यहाँ पे हैं, उनसे हम बातें करते हैं। आप बताएं इस ट्रेन के बारे में लेकर। ट्रेन के बारे में यही बोलेंगे, निहायत ही बकवास सिस्टम है, सिर्फ और बच्चन है और इसके अलावा कुछ नहीं है। मोदी सरकार एकदम फेल। ट्रेन इतना पैसा इसमें दी, वो दिखाते थे चल रहा है। देखिए कितना भी है, लेकिन यहाँ पे एक भी कितना सिक्योरिटी है, न खाने का तरीका कुछ भी नहीं। टेस्ट तो है ही नहीं, टेस्ट तो जरा भी नहीं है खाने का। क्या खा रहे क्या नहीं खा रहे कुछ मालूम ही नहीं पड़ रहा। और यहाँ का सफाई देख लीजिए, आप खुद देखिए कितना साफ है। बाथरूम में तो आप जा नहीं पाएंगे, इतना बेकार बाथरूम का वहाँ पे वहाँ के वैसी ही है, बदबू वैसी है। कर्मचारी तो एक बार आए हैं सर, वो क्या साफ किए, अपना मुँह साफ किए, क्या साफ किया हम लोग को नहीं मालूम। बाथरूम तो साफ नहीं किए, क्योंकि आप जाके देख सकते हैं बाथरूम एकदम गंदा है। आप लोग कहाँ से आ रहे हैं? हम लोग ऑफिस से आ रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं अभी? कोई बदलाव आया नहीं है, बोले कि ये करेंगे वो करेंगे, 10 में 0 मार्क्स एकदम जाता है। कुछ भी नहीं हुआ है, बल्कि और 10 से बदतर हो गया है। पहले तो थोड़ा बहुत ठीक नहीं था, अब वो भी ठीक है। पानी यहाँ का बराबर नहीं है। चाय आप बोल सकते नहीं कि आप असली चाय पी रहे, नकली चाय मिलता है यहाँ पे। क्या चीज़ असली, कुछ भी असली नहीं। सड़ा एकदम गंदा यूज मसाला हो रहा है, ज़्यादातर पेस्टिसाइड यूज हो रहा है। पानी बोलिए, कोल्ड ड्रिंक्स बोलिए, कुछ भी बोलिए, सरकार कर क्या रही है? सोचिए सरकार, यहाँ पे आके देखें ना, झाड़ू लगाने से रोड में नहीं दिखता है। ट्रेन में आके देखो, झाड़ू लगाए ट्रेन में, तब मालूम पड़ेगा। धन्यवाद। इस ट्रेन में कुछ बच्चे लोग भी हैं, हम आइए उन बच्चों से जानते हैं कि ट्रेन के बारे में क्या कहना चाहते हैं और खाने में क्या स्वाद है, खाना भी खाए हैं, उनसे हम बात करते हैं। जी बताएं।
नहीं था उसमें, और मिर्ची इतना डाल दिए थे ना कि बच्चा कोई खा लेना, छोटा बच्चा, तो उसको प्रॉब्लम कर दिया। हमारा यहाँ का कैसा है कि कितने लोग यहाँ से बीमार हो गए, कितने लोग को बुखार हुआ खाने की वजह से, ये ट्रेन का पानी चाय की वजह से। यहाँ का कुछ अच्छा नहीं, सब में बदलाव आना चाहिए। जो बनाता है, जो ये करता है, ट्रेन में पैसे ना डाले और सरकार को बोले कि ट्रेन में बदलाव दे। धन्यवाद। जैसा कि अभी आप सुन रहे थे इस ट्रेन के बारे में लोगों की राय, आपने लोगों की राय तो सुन ली, देखा आपने क्या स्थिति है इस ट्रेन का, सफाई को लेकर के, खाने को लेकर के, टाइमिंग को लेकर के। आप देख सकते हैं इस ट्रेन को। ये स्थिति है हमारी ट्रेन का, कोई गार्ड नहीं। ये स्थिति है ट्रेन की, जो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं इस समय ये स्थिति है हमारी ट्रेन की। हम कहाँ तक किस किस चीज़ों को दिखाएं, ये इस पे सरकार को देखने वाली चीज़ है, समझने वाली चीज़ है। देखते रहें SMP झारखंड। नमस्कार। Audio Jungle.